बिलीरुबिन दो टाइप का है। एक बिलीरुबिन है इनडायरेक्ट बिलीरुबिन और एक बिलीरुबिन है डायरेक्ट बिलीरुबिन। तो जो बिलीरुबिन बनता है, बिलीरुबिन का इनडायरेक्ट का मतलब क्या है? इनडायरेक्ट का मतलब वो बिलीरुबिन जो जल में नहीं घुलता, ये पानी में नहीं घुलता, वाटर इनसॉल्युबल, ये पानी में नहीं घुलता। डायरेक्ट जो होता है ये वाटर सॉल्युबल होता है। वाटर सॉल्युबल का मतलब ये पानी में घुल जाता है। इनडायरेक्ट वाला जो है ये कहां जुड़ता है? ये हमारे ब्लड में एक प्रोटीन होती है, एल्बुमिन से अटैचमेंट होता है इसका। हमारे ब्लड में एक प्रोटीन होती है एल्बुमिन, याद रखना एल्बुमिन अंडे में भी मिलती है। ये भी क्वेश्चन आता है, अंडे में कौन सी प्रोटीन मिलती है? एल्बुमिन। डायरेक्ट वाला जो है और इनडायरेक्ट वाला जो है दोनों है बिलीरुबिन, तो फिर ये वाटर सॉल्युबल क्यों और ये वाटर सॉल्युबल क्यों नहीं? तो जो बिलीरुबिन जब बनता है, स्पेशली जो इनडायरेक्ट बिलीरुबिन बनता है, इनडायरेक्ट बिलीरुबिन जब लिवर में जाता है तो हमारा लिवर इनडायरेक्ट बिलीरुबिन को बदल देता है